Professor Dr. Atif Rahman. Atif Rahman is a professor of child psychiatry at the University of Liverpool in UK, where he leads the Global Mental Health Research Group. He is also the co-founder of Human Developmental Research Foundation in Pakistan, and he works closely with World Health Organization in evaluating and disseminating psychological interventions globally. I would like to call upon Dr. Atif Rahman, and he will be speaking on public mental health in Pakistan, opportunities and challenges. Thank you very much. Assalamu alaikum ji. It's an honor and a pleasure to be here to talk about public mental health, which is a subject very close to my heart. I'm a professor of child psychiatry at the University of Liverpool. So I will be talking about early life interventions, as you can guess. I've also had the pleasure and honor of founding an organization in Pakistan called the Human Development Research Foundation. We have been doing research in mental health for the past 20, 25 years, and some of the work that I'll be talking about is related to that research. So let's start with the very basics. You know, what is the definition of mental health? At the risk of boring you all, must have heard of this before. WHO defines it as a state of well-being in which every individual realizes his or her own potential, can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to his or her community. So a very broad, wide-ranging definition of mental health. And you move up and down a continuum where you have mental illness at one end and positive mental health at the other end, right? So mental health is not only about mental illness, it's also about positive mental health. We all have mental health, some of us will have mental illness. And we all know that when you have mental illness, that contributes a huge burden in terms of disability. So it's not something that you can just shrug off. So, ab agar mental illness इतनी ज़्यादा डिसेबिलिटी कॉज कर रहा है और इतना ज़्यादा इकोनॉमिक लॉस दे रहा है तो क्या सोचना चाहिए एक ज़रा से भी फहम वाले शख्स को आपके ख्याल में कि किसी तरह से मेंटल इलनेस को रोका जाए नहीं आई थिंक दैट्स लॉजिकल एंड दैट्स वेयर पब्लिक मेंटल हेल्थ कम्स इन So public mental health is the art and science. Ab isko NIHR, jo UK ki research body hai, unhone isko art bhi keh diya hai. But it is a science of promoting mental health and well-being and preventing mental illness. It is an international priority and a major challenge for public health partners. Globally, high-income countries are trying to now focus their attention on prevention and promotion of mental health. So it is very important that we all pay attention to it. This is a conference that is being held by the World Psychiatric Association. We have very eminent psychiatrists sitting here in the room, some of whom, from whom I have learned a great deal. But the world keeps changing and we need to keep changing and reinventing ourselves. So it's very important that we try and understand what public mental health really is and how psychiatrists can contribute to it. Of course, all the other health professionals are actually more important when it comes to public mental health. Ab ye thoda sa ek triangle hai jo bahut aapne dekha hoga, main dobara se aapko bore karta hu isko dikha ke, ke ye services jo mental health aur mental illness ko deal karte hain, wo is tarah se ek pyramid ke form mein hamesha se usko depict kiya jata hai. ऊपर एक टिप है जहाँ पर स्पेशलाइज सर्विसेज हैं और वहाँ पर साइकाइट्रिस्ट बैठे हैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट बैठे हैं मरीज आ रहे हैं ओपीडीज चल रही हैं और इन पेशेंट्स आप देख रहे हैं वो लोग हैं जो बीमार हो चुके हैं और आपने उनके बारे में कुछ करना है वो ऊपर स्पेशलाइज सर्विस लेकिन नीचे जो पूरा पिरामिड एक उसके नीचे दफन है जो कभी कभी नज़र भी नहीं आता वो है
दूसरे किस्म के इंटरवेंशंस का जो कि आप कर सकते हैं जिनसे कि मरीज उस नौबत तक ना आए कि उसे स्पेशलिस्ट की ज़रूरत पड़े और उसको आप फिर मरहम पट्टी करें और उसको चलाने की कोशिश करें, और उसका कॉस्ट भी एक बहुत इमेंस कॉस्ट है. फोकस्ड नॉन स्पेशलाइज्ड सपोर्ट्स. अब ये लफ्ज़ तो कह दिए हैं लोगों ने, लेकिन असल में क्या है ये और किस तरह से करना है वो बड़ी लंबी कहानियाँ हैं. कम्युनिटी एंड फैमिली सपोर्ट्स, बेसिक सर्विसेज एंड सिक्योरिटी. तो कुछ चीज़ें तो बहुत ही बेसिक आ जाती हैं, लेकिन ये दरमियान के जो दो पिरामिड के खाने हैं, मैं ज़रा इन पे फोकस करूँगा और आपको थोड़ा सा एग्जांपल्स दूँगा कि किस तरह से आप ये इन दो एलिमेंट्स को कर सकते हैं जिससे कि मेंटल इलनेस प्रिवेंट हो जाए. दूसरा पॉइंट, मैं कल स्कूल मेंटल हेल्थ के पैनल में था तो बहुत अच्छी बातें हुई, एंड वी mentioned that 65% of adult disorders have their origin in childhood. अब पहले मैंने आपको बताया कि mental illness को prevent करने के लिए हमें कुछ करना चाहिए, logic है. अब हमें यह भी पता है ये statistic के 65% mental illness जो है वो बचपन में start होती है, तो intervene फिर कब करना चाहिए जी? Again, the logical answer is early in childhood. तो इट मेक्स इट्स अ वेरी सिंपल केस टू मेक कि अर्ली इंटरवेंशंस आर इम्पॉर्टेंट. फ्रॉम एन इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव आल्सो, ये हैकमन कर्व बड़ा मशहूर कर्व है. ये उन्होंने तमाम जितनी रिसर्च हुई थी उसको उन्होंने कुछ बहुत ही फैंसी किस्म के इकोनॉमिक स्टेटिस्टिक्स मॉडल्स क्रिएट करके ये साबित किया कि जितना जल्दी इंटरवीन करेंगे उतने पैसे ज़्यादा वापस आएंगे हुकूमत को. अगर आप प्री स्कूल इंटरवेंशंस करते हैं जिसमें मेंटल हेल्थ इंटरवेंशंस भी शामिल हैं, तो आपकी जो इकोनॉमिक रिटर्न है वो सबसे ज़्यादा है. स्कूल एज पे इंटरवेंशन करेंगे तो उससे ज़्यादा है, और फिर आप पोस्ट स्कूल. तो अगेन इट मेक्स एन इकोनॉमिक सेंस. ये हुकूमतों को भी इस चीज़ पे थोड़ा गौर करना चाहिए कि अर्ली इंटरवेंशंस जो हैं दे मेक एन इकोनॉमिक केस एज वेल. ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ग्राफ है, लेकिन ये लानसेट का कमीशन है जो 2018 में आया था. री इमेजिन उन्होंने कहा था कि करें मेंटल हेल्थ को, ये डायग्नोस्टिक कैटेगरी से थोड़ा सा मूव अवे करें और वगैरह वगैरह. उसमें हमें उन्होंने कहा था कि हम सेक्शन लिखें अर्ली लाइफ इंटरवेंशंस पे. तो ये ग्राफ मैंने वहाँ से उठा के इसी तरह से डाला है, और फोकस ये दो क्रिटिकल टाइम पॉइंट्स पे है जो हमने इस पेपर में. ज़रूर पढ़िएगा ये पेपर अगर आप पब्लिक मेंटल हेल्थ में इंटरेस्टेड हैं, कि पेरीनेटल पीरियड और स्कूल एज, ये दो आपके पास मौके हैं जिस पे आप मेंटल इलनेस को प्रिवेंट करवा सकते हैं, ठीक है, अर्ली लाइफ इंटरवेंशंस के हवाले से. और अब मैं आपको थोड़े से एग्जांपल्स दूंगा कि हमने क्या काम किया इन दो पर्टिकुलर क्रिटिकल टाइम पॉइंट्स पे इंटरवीन करने के लिए. तो पहला थिंकिंग हेल्दी प्रोग्राम है जो कि आज से बहुत साल पहले, आज से कोई 20 साल पहले हमने उस पर काम शुरू किया था, और पाकिस्तान में शुरू किया था, कि किस तरह से कोई इंडिजिनस इंटरवेंशन कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी बेस्ड डेवलप करें विच कैन, जिसके लिए हमें स्पेशलिस्ट की ज़रूरत ना हो. वो ट्रायंगल आप जहन में लाए ना जो मैंने आपको दिखाया था, उसमें दरमियान में था कि फोकस सपोर्ट और कोई कम्युनिटी सपोर्ट. तो हमने कहा कि इस ज़ुमरे में हम क्या कर सकते हैं. तो हमें ये पता था कि पाकिस्तान में एक एंटिटी एग्जिस्ट करती है जिसका नाम है लेडी हेल्थ वर्कर्स. लेडी हेल्थ वर्कर्स, आजकल भी पाकिस्तान में 200,000 लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं जो हर गांव में बेस्ड होती हैं और तकरीबन 200 घरों में जाके वो औरतों को विज़िट करती हैं. तो क्या हम CBT, और बहुत ही एमिनेंट प्रोफेसर CBT के स्पेशलिस्ट बैठे हैं, अगले सेशन में वो CBT की बात करेंगे. हमने थोड़ा सा मजाक किया है आपकी कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के साथ कि हमने 5 दिन में लेडी हेल्थ वर्कर्स को हम क्लेम करते हैं कि हमने उसके प्रिंसिपल सिखा दिए, लेकिन वो एक डिबेट है. हम नहीं कहते कि हमने उन्हें CBT स्पेशलिस्ट बना दिया, लेकिन हम ये कहते हैं कि हमने उन्हें प्रिंसिपल सिखा दिए
और उन प्रिंसिपल्स को प्रैक्टिस करते हुए ऑन द जॉब उन्होंने बहुत कुछ सीखा और इन माओं को उन्होंने हेल्प किया. ये जो ट्रायल हमने रैंडमाइज क्लस्टर रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल किया उसका, एंड वी शोड वेरी पावरफुल रिजल्ट्स इन फेवर ऑफ द वुमेन हु वर ट्रीटेड यूजिंग दीज CBT प्रिंसिपल्स बाय द लेडी हेल्थ वर्कर्स वर्सेस दोज हु वर जस्ट गेटिंग रूटीन केयर. 2008 में ये स्टडी पब्लिश हुई थी लैंसेट में. सिंस देन वी हैव रेप्लिकेटेड दिस इन अ नंबर ऑफ कंट्रीज एंड सेटिंग्स यूजिंग इवन डिफरेंट हेल्थ प्रोवाइडर्स लाइक पीयर्स. आम गांव की औरत को फिर हमने कहा कि चलो अगर लेडी हेल्थ वर्कर को ट्रेन कर सकते हैं तो एक आम औरत को क्यों नहीं ट्रेन कर सकते. तो वो भी हमने देखा कि और इंडिया में भी कि दैट एक्चुअली वर्क्स एज वेल. तो ये थेरेपी को हमने एक तरह से बिल्कुल डेमोक्रेटाइज कर दिया है कि आप थेरेपी को सिर्फ स्पेशलिस्ट के डोमेन का वो ना समझें, आप बहुत से लोगों को ट्रेन कर दें. दैट सॉर्ट ऑफ ट्रांसलेट्स इनटू द प्रिंसिपल ऑफ टास्क शेयरिंग जो कि बड़ा पब्लिक हेल्थ का एक इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल है. तो ये काफ़ी मकबूल हुआ है. वी आर वेरी फॉर्चुनेट WHO ने टेक अप कर लिया. WHO के थ्रू ये कुछ 25 मुल्कों में अब जा रहा है और रिसर्च भी हो रही है इस पर. मेरे ये कुलीग जूनियर जो हैं डॉक्टर अहमद वकास, कल इन्होंने और अपना काम प्रेजेंट किया था कि किस तरह से हम इसको और टारगेटेड बना सकते हैं. सो थिंकिंग हेल्दी प्रोग्राम इज़ वन एग्जाम्पल जो मैंने आपको पेरीनेटल पीरियड का बताया. दूसरा ये यूथ मेंटल हेल्थ का, और बड़ी अच्छी बात है कि डॉक्टर नादिश ने बड़े अच्छे टाइम एंट्री दी है एंड जब उनका पेपर मैंने प्रोजेक्ट किया है तो ये WHO एमरो ने कहा कि जी स्कूल में बच्चों के लिए कुछ होना चाहिए तो टीचर्स को ट्रेन किया जाए कि उनकी मेंटल हेल्थ लिटरेसी इम्प्रूव हो. तो ये काम हमने WHO एमरो के साथ किया और एक इंटरनेशनल पैनल ने एक मैनुअल बनाया स्कूल मेंटल हेल्थ का. अब उस पर डॉक्टर नादिश ने एक रैंडमाइज ट्रायल भी किया. ये उसके प्रोटोकॉल का ब्लब है लेकिन अब वो एक्चुअली वो काम भी मुकम्मल हो गया है और उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स आए हैं. सो टीचर्स को 5 दिन की ट्रेनिंग देने के बाद आप देखते हैं कि उनका शऊर बहुत बढ़ जाता है मेंटल हेल्थ के बारे में और इवन बच्चों में भी इम्प्रूवमेंट आना शुरू हो जाती है बिकॉज दे आर फॉलोइंग प्रिंसिपल्स, एविडेंस बेस्ड प्रिंसिपल्स टू डू दैट. अब ये और एमरो कंट्रीज में भी बेस्ड ऑन दिस एविडेंस चलना शुरू हो गया है. और हमारे कॉलीग्स जो पिंडी में काम करते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट रिसर्च फाउंडेशन में, उन्होंने भी काफ़ी कमाल का काम किया, मैं उस पर आता हूँ. लेकिन ये थोड़ा सा मैं आपको बताऊँ कि साइकाइट्रिस्ट को या जो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट जो लीडर्स हैं जो स्पेशलाइज्ड केयर प्रोवाइड करते हैं उनका एक और काम भी बड़ा ज़रूरी होता है, वो है एडवोकेसी. तो आपने ठीक है इंटरवेंशंस बना ली लैंसेट में, उनको पब्लिश कर दिया, लेकिन आपने अगर उसको मुल्क में कुछ बेहतरी लाना चाहते हैं तो आपको पॉलिसी मेकर्स के साथ जाके बहुत उनके पीछे पड़ना होता है. और ये डिलाइटेड टू से कि हमारे दोस्त जो हैं यहाँ पर बड़े अरसे से काम कर रहे हैं, कुछ आपको इस तस्वीर में भी नज़र आ रहे हैं, और प्रोफेसर फरीद मिनास यहाँ पर बैठे हैं उनकी मदद से, और डॉक्टर असद हफीज़ बड़े प्रोग्रेसिव आदमी हैं, एक मिनिस्टर आए थे थोड़ी देर के लिए फिर वो चले गए, पर ये आना जाना तो ज़िंदगी में लगा रहता है. वो हमारे दोस्त, उन्होंने बहुत मेंटल हेल्थ को एडवोकेट किया डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा ने. सो वी सैट डाउन विद द प्रेसिडेंट एंड वी प्रेजेंटेड ऑल दैट एविडेंस टू हिम कि ये देखें ये पाकिस्तान में काम हुआ है, पब्लिक मेंटल हेल्थ के उसमें हुआ है. तो उन्होंने कहा कि ये क्यों नहीं होता पूरे मुल्क में. तो एक प्रेजिडेंट्स प्रोग्राम के शुरुआत हुई 2-3 साल पहले. एंड वट वी आर ट्राइंग टू डू नाउ इज टू स्केल अप दीज इंटरवेंशन अक्रॉस पाकिस्तान. लेकिन उसमें बड़े चैलेंजेस हैं. अब आपने एक रिसर्च तो कर ली ना, 40 हेल्थ वर्कर्स को ट्रेन करके लैंसेट में पर्चा छाप दिया कि भाई बड़ा इफेक्टिव है. अब 200,000 हेल्थ वर्कर्स को किस तरह से ट्रेन करें, मसला पड़ गया. ये इस तरह के जब स्केल अप्स होते हैं तो बड़े मसले आ जाते हैं. तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी आ जाती है. एंड आई नो दैट वी आर नाउ इन सॉर्ट ऑफ शॉर्ट ऑफ टाइम, तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा. मैं सिर्फ आपको ये कहूँगा कि टेक्नोलॉजी सिर्फ डेवलप्ड कंट्रीज़ में नहीं है, टेक्नोलॉजी हमारे पास बड़ी है. मेरे जितने भांजे भतीजे हैं वो बैठे आजकल IT में लगे हुए हैं और बड़े बड़े जीनियस हैं. आप उनको हार्नेस करें और देखें कि आप किस तरह से गेम्स को यूज़ करते हुए, आप किस तरह से ऐप्स को यूज़ करते हुए आप इन लेडी हेल्थ वर्कर्स को ट्रेन कर सकते हैं, आप इन टीचर्स को ट्रेन कर सकते हैं कि वो
you know, hundreds and thousands of teachers can up automatically scale up karne trainings ko. To ye kuch ek thoda sa kaam hai kisi ne kiya tha jo jisne kaha tha ki low and middle income countries mein bada scope hai technology ka. To humne kaha ki scope hai to hum isko kyun na le. Humne pura training program usko technologize kar diya. Ab kisi specialist ki zarurat nahi hai ki wo ja ke lady health workers ko train kare. हम एक ऐप दे देते हैं वहां पे उनके सुपरवाइजर को वो उसको उस पे करके फोन पे कर लें या किसी टैबलेट पे कर लें लेडी हेल्थ वर्कर्स को बिठाते हैं ऑटोमेटिक उनकी ट्रेनिंग हो जाती है अभी हमें एक ग्रांट दिए है एनआईएचआर ने कि आप डिलीवरी ऑफ थेरेपी को फारूक साहब थोड़ा रिडंडेंट उन्होंने करने को हमें सजेस्ट किया है कि उन्होंने कहा है कि आप एक ऐप बनाएं जिससे सीबीटी डिलीवर हो एक वर्चुअल थेरेपिस्ट के थ्रू तो उस पर काम कर रहे हैं हम तो इट वुड बी इंटरेस्टिंग सो टेक्नोलॉजी से आप एक्चुअली एवटार थेरेपिस्ट बना के अब तो मेटावर्स का टाइम आ रहा है होलोग्राम्स होंगे सो हम क्यों ना व्हाई शुड द वेस्ट टेक द लीड इन एवरीथिंग तो वी कैन एक्चुअली वर्क ऑन डिवेलपिंग दीज वेरी वेरी इनोवेटिव वेज ऑफ डिलीवरिंग इंटरवेंशन तो ये हमने शुरुआत की है हम कुछ टेक्नोलॉजी के थ्रू ट्रेन कर रहे हैं अब हमने एक ऐप भी डेवलप कर ली है और हमने पॉलिसी लेवल पे मटर्नल डिप्रेशन और थिंकिंग हेल्दी प्रोग्राम को यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के पैकेज का हिस्सा बनवा दिया सो नेशनल जो हेल्थ मिनिस्ट्री है वो अब इसको लिखती है कि जी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज का हिस्सा है सारे हेल्थ वर्कर्स को ट्रेनिंग दें तो वो हम आजकल इस कोशिश में हैं कि किस तरह से ट्रेन करें और डॉक्टर उस्मान हमदानी बहुत ब्राइट साइकाइट्रिस्ट हैं मेरे साथ काम किया है मेरे साथ पीएचडी की है उन्होंने जो टीचर्स का पैकेज है उसको पूरा टेक्नोलॉजाइज कर दिया है और ना सिर्फ उन्होंने ये किया है बल्कि ही हैज़ गॉन ऑन टू नॉक द डोर्स ऑफ द हेल्थ मिनिस्ट्री द एजुकेशन मिनिस्ट्री क्योंकि इधर हेल्थ मिनिस्ट्री का तो जोर नहीं चल रहा ना टीचर्स पे अगर हमने टीचर्स को ट्रेन करना है वो तो एजुकेशन मिनिस्ट्री है अब हेल्थ का बंदा एजुकेशन मिनिस्ट्री में एक जानलेवा काम है और उन्होंने जितने लाहौर के चक्कर लगाए हैं और जितने उन्होंने तो हैट्स ऑफ टू हिम बट दे हैव बीन एबल टू एक्चुअली जनरेट अब पंजाब हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कहा है कि तमाम टीचर्स जो हैं उनको ये ट्रेनिंग मिलनी चाहिए एज पार्ट ऑफ देयर प्रोफेशनल डिवेलपमेंट तो अब उस पर काम जारी है कि वो कैसे किया जाए और कल डॉक्टर अफजल जावेद ने एक्चुअली बड़ा ही ज़बरदस्त सजेशन दिया था कि व्हाई शुडंट साइकाइट्री डिपार्टमेंट्स एक्चुअली अडॉप्ट अ नंबर ऑफ स्कूल्स इन देयर कैचमेंट एरियाज एंड देन प्रोवाइड दैट ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग तो वी आर गोइंग टू टेक दैट सजेशन फॉरवर्ड एंड आस्क द WPA टू सपोर्ट दैट इनिशिएटिव सो दैट वी कैन स्केल अप और डॉक्टर नादिश इमरान से रिक्वेस्ट है कि वो इसको कोऑर्डिनेट करें तो ये अब हम कर रहे हैं कि स्टाफ डायरेक्टरेट और मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से हमने ले लिए अप्रूवल्स और हम स्कूल मेंटल हेल्थ को भी कर रहे हैं तो दैट वाज माय टॉक अब सफ़र अभी शुरू हुआ है स्केल अप का क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता नहीं है कितने टीचर्स हैं आई वाज सरप्राइज्ड टू नो दैट देयर आर यू नो हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स और लाखों की तादाद में टीचर्स हैं जिनको ट्रेनिंग की जरूरत तो वो कैसे करना है वो सब कुछ और लेडी हेल्थ वर्कर्स सो बट एवरी जर्नी बिगिंस विद अ सिंगल स्टेप एंड विद सपोर्टिंग ईच अदर वर्किंग कोलैबोरेटिवली वी कैन मेक पब्लिक मेंटल हेल्थ अ रियलिटी थैंक यू वेरी मच